हेलो फ्रेंड्स, पहले आप ये वाला क्लिप देखिए। तो जैसा आपने इस वीडियो पे देखा कि ये जो बाइक का जो ब्रेक शू का नॉइज है, ये एक्चुअली कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, क्योंकि रेनी सीजन में ये अक्सर होता है बाइकों में, क्योंकि डिस्क ब्रेक का जो कैलिपर का सिस्टम है वो सिर्फ चिपकता है एंड टायर की रोटेशन की वजह से वो अपने आप ही छोड़ जाता है। तो आप लोग आराम से चलिए, कुछ भी दिक्कत नहीं होने वाला है। हैव ए सेफ जर्नी and please like, share and subscribe to MotoFit Tips. Thank you.